नमस्कार मित्रों। आजकल जो सबसे ज्यादा सीजन है वो खांसी जुकाम बुखार का है, तो इसी के ऊपर बात करने का मूड बना बस अभी 1 मिनट पहले ही कि चलिए आज जुकाम पर ही बात करते हैं। तो ये एक बहुत छोटी सी बीमारी है जुकाम, और एक बहुत बड़ी बीमारी है। और मैं आजकल देखता हूँ कि बहुत सारे लोग जुकाम से पीड़ित हैं, या कहीं ना कहीं कफ, जो जुकाम का कारण है वो कफ है, उससे पीड़ित हैं। तो इसको कैसे निवारण करा जाए और कैसे इस कफ से निजात पाई जाए। कफ जो होता है, जब आपको जुकाम होता है तो वो एक पीला सा पदार्थ निकलता है आपकी नाक से, और पेट से कभी कभी आप गले से उसको बाहर भी निकालते हैं, तो उसे कफ कहते हैं। तो ये सर्दियों में इसकी क्वांटिटी बढ़नी ज़्यादा हो जाती है। क्यों ज़्यादा हो जाती है? इसका कारण है कि हमारे 2 नाक हैं, 2 नाक के छिद्र हैं, और एक नाक का छिद्र यानी कि सीधे नाक वाला ये गर्म सांस लेता है। तो जैसे आपकी यदि गर्मियों का मौसम है तो आपकी ये वाली सांस ज़्यादा चलेगी, और अब क्योंकि ठंडा मौसम आ गया तो आपकी ये वाली सांस ज़्यादा चलेगी। ये सांस ज़्यादा चलती है तो एसिडिटी की प्रॉब्लम या गैस की प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। वो क्योंकि वो गर्म सांस चलती है तो पेट के जो वो है ना केमिकल्स हैं, जो जल है वो थोड़ा गर्म हो जाता है। तो इसीलिए लोग एसी वगैरह या पंखा वगैरह कर लेते हैं, और उससे मतलब ये बॉडी का टेम्परेचर भी, बॉडी की जो अग्नि है वो ज़्यादा तेज हो जाती है, तो एसिड की प्रॉब्लम थोड़ी बढ़ सकती है। और जो सर्दियों का मौसम है उसमें क्योंकि इस वाली नाक से, क्योंकि हवा ठंडी है, तो वो जो है ना आपकी शरीर को ठंडा कर देगी, और इस वाली नाक से यानी लेफ्ट नाक से ज़्यादा सांस आएगी। तो जब लेफ्ट नाक से ज़्यादा सांस आएगी, ज़्यादा आप उससे ऑक्सीजन इनहेल और आउटहेल करेंगे, तो उससे आपके कफ की मात्रा बढ़ जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि सर्दियों में थोड़ा गर्म पानी पिएं, और उसी हिसाब से भोजन भी हमारा, जो बड़े बुजुर्ग थे वो चेंज कर देते थे। जैसा मौसम चेंज हुआ वैसा ही उनका भोजन भी चेंज हो गया, क्योंकि यदि बॉडी इंटरनली हॉट है, यदि बॉडी का जो थर्मोस्टेट है वो प्रॉपर काम कर रहा है कि सर्दियों के मौसम में थोड़ी बॉडी में अपने आप ही इंटरनली हीट ज़्यादा है, तो आपकी ये वाली नाक थोड़ी कम चलेगी, ये वाली नाक भी आपकी थोड़ी सी प्रॉपर चलती रहेगी, क्योंकि वो इंटरनली हीट है आपकी। तो जो हमारे जो पूर्वज थे, जो हमारी जो लोग जानते थे, वो जैसे कहते थे सर्दियों में रात में दही मत खाओ, दही रात को चावल मत खाओ, या ये पदार्थ मत लो इस टाइम सर्दियों के समय में, ये वाला पदार्थ, इस तरीके का आटा खाओ, इस तरीके का अनाज खाओ, इस तरीके की सब्जियां खाओ, इस तरीके की दालें खाओ। तो वो सारा भोजन अपना उस हिसाब से चेंज कर लिया करते थे, और उन्हें किसी दवाई की, किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं पड़ा करती थी। जैसे मेरी एक बुआ जी हैं, वो एक बार दवाई लेके आई और उन्होंने काफ़ी दवाई करी, पर वो ठीक नहीं हुई। उनका जो कफ की, उन्हें थोड़ी सी सांस की प्रॉब्लम भी है, तो वो दिल्ली में अपने बेटे के पास गई थी, तो वहाँ से वो आ गई। फिर वो उन्होंने आके क्या करा, कहने लगे मैंने अपना खाना चेंज कर दिया। यहाँ आके दवाई तो लेती रही वो, पर उन्होंने बेसिकली अपना खाना चेंज कर लिया। तो खाना चेंज करा तो सांस आपकी राइट नाक से आने लगी, राइट छिद्र से आने लगी, तो वो ऑटोमेटिकली ठीक होती गई। तो जो बेसिकली चीज़ है कि आप अपना, एक तो सबसे पहली चीज़ है, घूम फिर के फिर लोग कहते हैं मैटर वही आ जाता है, पर मैटर वही है कि सबसे पहले आपको जो प्रॉपर चीज़ करनी पड़ेगी वो अपना खाना करना पड़ेगा। फिर दूसरी चीज़ है कि मौसम के अनुसार ही आप कपड़े और वो सारी चीज़ें ध्यान रखें, कि जैसे दिन में गर्मी है, रात में ठंड हो जाती है, तो प्रॉपर कपड़ों का आप ध्यान रखें, खाना चेंज करें, प्रॉपर कपड़ों का ध्यान रखें, और हो सके तो थोड़ी एक्सरसाइज रखेंगे तो शरीर के अंदर इम्यूनिटी बनी रहती है। अगर आप, जो लोग एक्सरसाइज करने वाले हैं वो थोड़े कम बीमार पड़ते हैं, क्योंकि उनकी इम्यून सिस्टम ना अंदर से वो स्ट्रांग रहता है। जो लोग नहीं करते उनका इम्यून सिस्टम कमजोर होता चला जाता है। ये थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है लोगों के अंदर। तो 3 बातें मैंने आपको बताई, और चौथी इसके ऊपर मैं आपको कहूंगा, यदि किसी को जुकाम बुखार कुछ इस तरीके की चीजें हो जाती हैं तो उसमें गिलोय का रस बहुत लाभकारी होता है। अगर आपको जुकाम है तो सितोप्लादी चूर्ण एक आता है, वो बहुत फायदेमंद है। और एक हरित की एक वो आता है पदार्थ, वो एक क्या नाम है उसके, च्यवनप्राश की फॉर्म में आता है, हरित की, आप लिख भी सकते हैं, वो ले लीजिए। तुलसा जी की ड्रॉप मिलती है मार्केट में। अगर खाली पेट अगर आपने 4-5 महीने वो ले लिया जल के साथ, तो आपको कफ में बहुत ज़्यादा राहत मिल जाएगी। 3-4 बूंदे
आप सुबह 4-5 बूंदे, आप जैसी भी आपका कफ की संख्या हो उस हिसाब से भी ले सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी फायदा करती हैं, ये चीज़ें आपको इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग करती है। ये कोई मेडिसिन नहीं बता रहा मैं आपको, पर ये चीज़ें जुकाम के अंदर जो मैं उपयोग करता हूँ मुझे फायदा करती हैं। तो हो सकता है आपके ऊपर भी एक यूनिवर्सल चीज़ें हैं कि ये बहुत फ़ायदा करती हैं। और एक मैं त्रिफला लेता हूँ, अक्सर सर्दियों में ज़्यादा लेना शुरू कर देता हूँ, तो वो फ़ायदा करता है। यदि कोई कफ का शिकार है तो वो भी। तो इसलिए जुकाम से बचे रहिए, स्वस्थ रहिए, सुंदर रहिए, खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।